हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल है आर्किटेक्ट्स। आप मेरे यूट्यूब चैनल से जुड़े रहिए अच्छी अपडेट पाने के लिए, स्वास्थ्य से संबंधित जानकारी पाने के लिए। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, फॉलो करें। मैं आज एक ऐसी टैबलेट के बारे में बताना चाहूँगा जो किस चीज़ में काम आती है। ये टैबलेट, इसको आप देख पा रहे हैं सही से? मेरा कैमरा दिखा नहीं पा रहा है। ये इधर से देखो, ये थोड़ा दिखाई नहीं दे रहा होगा, बट मैं इसका वो दे दूँगा। इसका नाम है एसीमूल प्लेन। इसमें एसिक्लोफेनेक साल्ट आता है और एक पैरासीटामोल साल्ट आपको पता होगा, नहीं पता है तो मैं बताना चाहूँगा। ये बुखार से पीड़ित बच्चे, बूढ़े, जवान, ये मेरे बहन भाई जो भी हैं, वो जो पीड़ित होते हैं उसमें काम आता है। और हाथ पैर कमर दर्द, मांसपेशियों में दर्द होता है, उसके लिए लाभदायक है। आप इस टैबलेट का यूज करें और हमें बताएं। आपसे उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। जय हिंद, जय भारत।